हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द नवर ब्लॉग। और जैसे कि आप सबने कल देखा होगा, हम गए थे ऑफ रोडिंग के लिए। और बीच में जो है बाइक में थोड़ी बहुत दिक्कत सारी शुरू कर दी थी। तो बस उसी दिक्कत को सही करने के लिए हम जा रहे हैं आज मंगलवार बाइक की थोड़ी बहुत सर्विस करेंगे। और क्या, बस ये अपना गाँव के बीच में से होकर निकलेंगे। तो बस देखो हमारा गाँव। हेलो गाइस, अभी जस्ट मैं पहुंच चुका हूँ गैराज पे। और इधर ऑलरेडी इतनी लंबी लाइन लग गई बाइक की। अपनी उधर खड़ी है सामने पीछे। तो जब तक इनकी होती है सर्विस तब तक अपने को वेट करना पड़ेगा। लगभग आधा 1 घंटा गया हमारा। बस वेट करना है, वेट के सिवाय और कुछ कर भी नहीं सकते। सो अभी जो है ये भैया अपने ऑयल निकाल रहे बाइक से। और अपना जो साइलेंसर है वो इन्होंने खोल दिया, इधर साइड में रख रखा है, ये देख सकते हैं आप। और जो है सबसे पहले अपनी ऑयल निकालेंगे, उसके बाद ऑयल चेंज करेंगे। और उसके बाद देखते क्या करते हैं। ये देखो भाई, ऑयल एकदम फुल ऑयल निकल रहा है अभी। सो अभी जो है ये स्टैंड काट रहे हैं, क्योंकि अपनी जो स्टैंड है वो एक साइड से टूटी हुई है। तो स्टैंड हटा के नई लगानी पड़ेगी। उसके लिए एक बार जो अंदर जो लॉक होता है पुराना वाला, उसको हटाना पड़ेगा। तो बस अंकल जी उसको हटा रहे हैं। तो ये आ गई अपनी नई वाली स्टैंड। और ऑयल का शायद अभी तक इन्होंने हटाया नहीं है पंप। और शायद अभी चेक कर रहे हैं कि कौन सा वाला स्टैंड है, बिकॉज यहाँ पे दो थे, दो स्टैंड है। दोनों में से कोई सी एक जो है अपनी बाइक पे सेट होगी। ये जो है ना, एक एक्स्ट्रा लेके आते हैं और एक जो ओरिजिनल होती है वो। ये तो अभी मैच करेंगे सबसे पहले, उसके बाद जो है शायद से यही वाली लगनी चाहिए मेरे हिसाब से। दिखी भी अच्छी रही है जो भी इनके हाथ में है, तो मेरे हिसाब से यही लगनी चाहिए वो वाली। तो हाँ, अंकल जी बिल्कुल सही करो, ये आपने बहुत अच्छा किया, ये वाली रख ली। सो स्टैंड फाइनल हो गई है। और बस लगाते हैं इसको थोड़ी देर में अंकल जी। ये वाली जो है यहाँ पे लगेंगी नीचे, इस मतलब ये दिख रहा है होल, उन दोनों होल्स में जो थी ये लगने वाली है। ठीक। सो ये चेक करो, ये वाली अपनी नई वाली स्टैंड जो कि बस लग ही चुकी है, ऑलमोस्ट फिनिशिंग चल रही है इसकी। और पूरी लगने के बाद में जो इसको इस स्टैंड के ऊपर खड़ी करनी पड़ेगी बाइक को, क्योंकि सर्विस भी तो करनी है आगे की बाइक की। सो ये जो है गाइस, भैया ने अपनी पूरी बाइक का पीछे वाला टायर बिखेर दिया। ये अपनी व्हील सर्विस हो रही थी। और ये देखो चेन स्प्रॉकेट बिल्कुल ख़त्म हो गए। ये वाले अपने नए पड़ेंगे, आगे वाला भी, जो कि कहाँ गया है, ये नीचे पड़ा है। और चेन भी इसके साथ चेंज होगी ही। सो ये चेक करो गाइस, अपना जो है व्हील सर्विस पीछे वाला डन हो गया ऑलमोस्ट। और जो अपनी चेन स्प्रॉकेट्स थी आगे और पीछे वाली, और नई चेन सेट हो गई एकदम कंप्लीट। सो अपनी बाइक की जो सर्विस है वो हो गई थी। और अभी मैं आया था अपने फ्यूल स्टेशन पे, यहाँ से अपने लगाया थोड़ा बहुत फ्यूल। और अभी जो है निकलने वाले हम घर के लिए। तो लेट्स गो। सो गाइस, अपनी जो बाइक के अंदर चेन से रिलेटेड जो भी दिक्कत थी
वे मतलब व्हील सर्विस से रिलेटेड, वो तो सॉल्व हो गई। और उसके बाद मैं आ गया था इधर सीधा फ्यूल स्टेशन की तरफ। और यहाँ से मैं बस मतलब जब मैं रास्ते में था ना, इधर आ रहा था, तब मैंने देखा कि जो दशहरे का मेला होता है, रावण का मेला भी बोलते हैं हमारे को लैंग्वेज में उसको। तो रावण तो कल रात को चल गया था, बट मेला अभी बाकी है। मतलब कुछ दुकानें हैं जो कि मैं जब आया था तब तो थी, अभी का पता नहीं। सो वो दुकानें आपको दिखाते हैं। और इधर पास में अपने भैया की एक शॉप भी है, सो उन भैया के वहाँ पे भी चलते हैं और भैया से मिल मिला के फिर निकलते आगे वाली साइड। वैसे यहाँ पे जो है ब्रेकर पे ब्रेकर हर 50 मीटर में ब्रेकर दिया गया इन्होंने। इनको मतलब वो नहीं है कि थोड़ा कम कर दे ब्रेकर को और कि एक तो ब्रेकर इतने बड़े बड़े, ऊपर से खाली 50 मीटर्स पे। और यहाँ से जो है हमें रॉन्ग साइड लेनी पड़ेगी, बिकॉज भैया की जो शॉप है वो अपने हम जिस साइड पे चलते हैं उसकी अपोजिट साइड पे। तो हमको यहाँ से रॉन्ग साइड भी लेनी पड़ेगी बाइक को, बिकॉज भैया से मिलना बनता है, बड़े भैया। सो ले लिया हमने। सॉरी गाइस, यहाँ पे मैंने रॉन्ग साइड लिया, बट प्रॉमिस करता हूँ आगे से नहीं लूँगा। और भैया की शॉप कहीं पे तो थी यार, कहाँ चली गई, मिली नहीं। अच्छा थोड़ी सी और आगे, थोड़ी सी बस, ये यहीं पे तो थी बे। सो ये आ गई अपने भैया की शॉप। यहाँ पे करते अपनी बाइक को पार्क और चलते एक बार भैया से मिलते हैं, देन निकलते हैं घर के लिए। तो अभी भैया की शॉप पे आया था और उनसे मिल लिया। अभी यहाँ से निकल रहा हूँ मैं, हेलमेट पहनते निकलते वापस, क्योंकि घर भी जाना है। सुबह 11 बजे से जो है, आवाज़ नहीं आ रही, जो सुबह 11 बजे से जो है मैं निकल चुका हूँ घर से। मम्मी भी कॉल कर रही है और घर पे जाके मिलता हूँ वापस, ठीक है। सो निकल चुका हूँ मैं यहाँ से। अच्छा चाबी में संभाला, फिर चाबी गाड़ी के अंदर ही थी। वापस से रॉन्ग साइड ही लेंगे, क्योंकि हम सही साइड से निकलेंगे इधर से होते, क्योंकि बार बार रूल तो अपने रूल लिस्ट में नहीं है। तो निकलते हियर। यहाँ से जो है पुलिस ने ब्लॉकेज लगा रखा है, 4 व्हीलर्स को जाना अलाउड नहीं है यहाँ से। और कुल्फ़ी खा लो गाइस, इधर अपनी आइसक्रीम, फिर पानी पूरी। शायद मेला तो ख़त्म हो गया, अभी मटके मुटके ही मिल रहे हैं यहाँ पे। और पता नहीं ये मेले में और ज़्यादा ट्रैफिक हो गया शायद से। उधर जो पुलिस वाले बैठे थे भैया, उन्होंने रास्ता क्लियर कर दिया कि भाई जा सकते हो। और इधर अभी तक मेला ख़त्म नहीं हुआ है, मतलब दुकानें नहीं हटी है। दुकान की वजह से ज़्यादा ट्रैफिक दिखने को मिल रहा है हमारे को। और ट्रैफिक कब क्लियर हो अपना, तो यही सोच रहा हूँ। तो इस ट्रैफिक में तो हमारे को आराम से जाना पड़ेगा। ट्रैफिक से बाहर निकलने के बाद में कुछ सोचते हैं कि कैसे क्या करना पड़ेगा। जैसे ट्रैफिक अभी तो जो लग जाती बाइक के अंदर, सामने वाली जो बाइक है अपने, नंबर बड़े अच्छे हैं, G3000। दिक्कत भरा रास्ता बोल सकते इसको। और ये क्या बाइक भी मेले में बिक रही क्या? लिटरली मेरे को एक बार यही लगा कि बाइकें भी मेले में बिक रही, बट जो है क्लियर हो गया डाउट कि अपनी जो बाइकें थी ना वो शोरूम में आते हैं। खराब तो मतलब मेरे से जैसा बहुत आसान, ब्रेकिंग अच्छी होता है।
बचा लिया। धक वाला सीन हो रहा है और उसके एकदम से ट्रक आके सामने मुझे लगा गया इसके अंदर। अगर रास्ते भी निकलेंगे तो ऐसे होती रहती है और अब कैसा कभी आपके साथ भी तो बहुत ही शांति होती है, किसी होते नहीं परेशानी करती क्या और भैया मैकेनिकल भैया नहीं लग अभी इसको ऑफिस से काम। वैन पे खड़ी करनी पड़ेगी, खड़ी करके सबसे पहले शिट तो टूट गया। एक और बेड डे मिला इसका जिसमें कि मैंने सोचा था कि बाइक कंप्लीट हो गया तो हमने जो अपने ऐड डलवाएंगे थोड़े दिनों में। तो निकलते घर के लिए। चलो अपनी बाइक की सर्विस हो गई और आ गया मैं घर पे। और कल से फिर कल संडे है तो संडे राइड पे चलेंगे कहीं ना कहीं पे। और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर यहाँ तक देखा है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब, अगर सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो। थैंक यू फॉर वॉचिंग, कीप सपोर्टिंग। ऑलवेज वियर हेलमेट व्हेन यू राइड बाइक। चाहे आप कोई सी भी टू व्हीलर चला रहे हो, ऑलवेज मतलब हमेशा ही आप हेलमेट पहने बाइक पे। धन्यवाद।